إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ اللیل کی کچھ آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ان آیتوں میں ارشاد فرمایا کہ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، جو شخص اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرے، اللہ سے ڈرے اور ہر اچھی بات کی تصدیق کرے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، تو ہم اس کے لیے آسان راستے کی طرف رہنمائی کر دیں گے۔ وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور رہا وہ جو بخیلی کرے، حق سے بے نیازی دکھائے، ہر اچھی بات کو چھٹلائے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم مشکلات کی طرف اس کے راستے کو آسان کر دیں گے۔ وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى، اور جب وہ ہلاک ہو رہا ہوگا، برباد ہو رہا ہوگا، اس کا مال اس میں کچھ کام نہ آئے گا۔ دیکھیے ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو کرداروں کا تذکرہ کیا ہے، دو کردار بیان کیے ہیں۔ ایک وہ شخص جو اللہ پر ایمان لانے کے بعد اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتا ہے، دیتا ہے، نوازتا ہے، اور ایک وہ شخص جو اللہ پر ایمان بھی نہیں لاتا اور اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ بھی نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے شخص کے حق میں آسانیوں کا وعدہ فرمایا کہ جو خرچ کرنے والا ہے اس کے لیے زندگی کے راستے، زندگی کی مشکلات اور اس کے مقاصد کو ہم آسان کریں گے، اور جو بخیلی کرتا ہے، خرچ نہیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے وعید سنائی کہ اس کی زندگی مشکل در مشکل پھنستی جائے گی اور مشکلات کی طرف وہ بڑھتا جائے گا، اور بخیلی کر کے جس مال کی وہ حفاظت کرتا آیا ہے، وہ مال روز قیامت جب وہ ہلاکت اور بربادی سے دوچار ہو رہا ہوگا، اس کے کچھ کام نہ آئے گا۔ دیکھیے دو متضاد صفتیں ہیں، ایک مومن کے اندر مطلوب ہے، ہونی چاہیے، اور ایک ایسی صفت ہے جو مومن کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ ایک ہے بخیلی کہ آدمی خرچ ہی نہ کرے، اور ایک ہے اس کے مقابلے میں جود و سخا، فیاضی اور سخاوت کہ آدمی دل کھول کر خرچ کرے۔ پہلی صفت مومن کے اندر نہیں ہونی چاہیے، بخیلی مذموم صفت ہے، لیکن جو دوسری صفت ہے جود و سخا، فیاضی، یہ مومن کے اندر مطلوب ہے۔ حضرات، بخیلی ایک انتہائی مذموم صفت ہے۔ کیوں مذموم ہے؟ اس لیے کہ بخیلی انسان کو زندگی میں حقوق کی ادائیگی سے روکتی ہے، حقوق کی ادائیگی میں رکاوٹ بنتی ہے۔
बखील इंसान के लिए सालाना जकात निकालना बड़ा दुश्वार होता है, सदका देना बड़ा दुश्वार होता है, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करना बड़ा दुश्वार होता है। बखीली हुकूक की अदायगी के रास्ते में बड़ी रुकावट बनती है। और वही हजरात बखीली की एक लानत ये भी है, बखील इंसान अपनी बखीली के सबब बहुत सारी नेकियों से महरूम रहता है। माल रखते हुए हम कितनी नेकियां कर सकते हैं, कितना अजर व सवाब हम पा सकते हैं, लेकिन बखीली की मजमूम सिफत की वजह से इंसान ये नेकियों से भी महरूम हो जाता है, अजर व सवाब से भी महरूम हो जाता है। और तो और बखीली इंसान को दुनिया तो छोड़िए, खुद अपनी बीवी बच्चों पे खर्च करने से रोकती है। बखील इंसान ना अपनी बीवी बच्चों को ठीक से खिला खिला पाता है, ठीक से पिलाता नहीं है, ठीक से पहनाता नहीं है। और जब आखिरी हद को बखीली पहुंच जाती है, बीवी बच्चे तो खुजा, वो खुद अपनी जात पे खर्च करने से भी गुरेज करता है। इसलिए आप देखेंगे किताबों सुन्नत में बखीली की सख्त मजम्मत की गई है। रब्बुल इज्जत ने सूरह आले इमरान में फरमाया, वला यहसबन्ना अल्लदीना يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ। जो लोग अल्लाह के फजल को पाकर, अल्लाह की जानिब से दी हुई दौलत को पाकर, अल्लाह की जानिब से मिले हुए माल को पाकर खर्च करते नहीं, बखीली करते हैं, वो अपनी बखीली को खैर न समझें, बखीली को बेहतर न समझें, बल हुवा शर्रुल लहुम, ये बखीली की सिफत उनके हक में बहुत बुरी सिफत है। सयुतवकून मा बखिलू बिही यौमल कियामा, बखीली करके जिस माल को वो जमा कर करके रखते थे, कल रोज़ कियामत वो माल उनके गले का तोक बनकर आएगा, अल्लाह उसी माल के जरिए से उन्हें अजाब देगा। प्यारे नबी हदीस में फरमाते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि, शर्रु मा फिर रजुल शुहुन हालिअ वजुबुन खालिअ। आदमी के अंदर बहुत सारी बुरी सिफतें पाई जाती हैं, लेकिन बदतरीन बुरी सिफात क्या है? इंतहा दर्जे की बखीली और इंतहा दर्जे की बुजदिली। कहा ये आदमी के अंदर पाई जाने वाली इंतहाई दो मजमूम सिफतें हैं। इब्ने हिब्बान की एक रिवायत में आप फरमाते हैं, खसलतान ला तस्तमियानी फी मोमिन, दो खसलतें ऐसी हैं, दो आदतें ऐसी हैं जो किसी मोमिन के अंदर जमा नहीं हो सकती। मतलब ये दो सिफतें किसी के अंदर हैं, उसे एक प्रैक्टिकल मुस्लिम मत कहिए, प्रैक्टिकल मोमिन मत कहिए उसको, वो एक आइडियल मुसलमान के तौर पे उसे दुनिया के सामने पेश नहीं कर सकते। ये क्या हैं दो सिफतें? कहा अल-बुख्लु वसूल खुलुक, पहली सिफत है बखीली और दूसरी सिफत है बद अखलाकी। जो बद अखलाक हो, जो बखील हो, प्यारे नबी कहते हैं वो मेरा आइडियल और मिसाली उम्मती कहलाने का हक हो बैठता है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरात बखीली की सिफत से पनाह मांगते थे। जहां आप बुजदिली से पनाह मांग दे, सुस्ती से पनाह मांग दे, वहीं आप कहते थे अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिनल बुखल, परवरदिगारा बखीली से मेरी हिफाजत फरमाना, बखीली से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। शरीयत ने देखिए यहां तक सख्ती दिखाई है कि अगर कोई शख्स इतनी बखीली करता है कि फर्ज जो हुकूक होते हैं, वाजिब जो हुकूक होते हैं, अपने माल में से फर्ज और वाजिब ही हुकूक भी नहीं देता है, शरीयत कहती है जबरदस्ती लिया जाएगा वो हक। प्यारे नबी की खिदमत में एक सहाबी आई, हिंद बिनते उतबा रदी अल्लाह वाना, आकर फरमाया, अपने शोहर की शिकायत की, कहा अल्लाह के नबी इन्ना अबा सुफियान रजुल शही, मेरे जो शोहर हैं अल्लाह के नबी अबू सुफियान, वो बहुत ज्यादा किफायत शियार है, बहुत ज्यादा, वो इतना पैसा नहीं देते हैं, इतना माल नहीं देते हैं कि मेरा घर चल सके, घर के वाजिबी अखराजात भी मुझे उनसे नहीं मिलते हैं, क्या मुझे इस बात की इजाजत है, क्या आप मुझे इस बात का परमिशन देंगे कि मैं उनके इल्म के बगैर उनसे पैसा और उनके पैसे में से ले लूं? आपने हजरत हिंद को इजाजत दी, फरमाया खुजी मिन मालिही मा यकफीकी व वलदकी बिल मारूफ, कहा कि हिंद जाओ, अगर बात ऐसी है, तुम्हारे शोहर ठीक से वाजिबी खर्च भी नहीं दे रहे, तुम उनके पैसे में से बिना उनके इल्म के, उनको बताए बगैर
ले सकती हो। हाँ, कितना लेना? इतना लेना कि सलीके से तुम्हारा और तुम्हारे बच्चों का खर्च गुजर जाए। देखिए, बीवी पे खर्च करना शोहर की जिम्मेदारी है, बच्चों पे खर्च करना बाप की जिम्मेदारी है। अगर कोई बाप इतना बखील है बीवी बच्चों पे खर्च करने से कुरेस करता है, तो शरीयत बीवी को हक देती है बिना उसकी इजाजत के भले तरीके से मुनासिब मिकदार में तुम ले सकती हो। हजरात, इसके मुकाबले में एक सिफत है फयाजी, जूदो सखा, सखावत। ये बड़ी प्यारी सिफत है, बहुत प्यारी सिफत है, और इस सिफत के हामिल अफराद इस मुआशरे में, इंसानी मुआशरे में बहुत कम नजर आते हैं, उंगलियों पे गिने जा सकते हैं। ये बड़ी प्यारी सिफत है फयाजी और सखावत। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक ऐसा बंदा बड़ा महबूब भी। देखिए, शरीयत का की तालीम है, एक होता है हमारी जात पे खर्च करना, घरेलू जरूरतों पे खर्च करना, मेरी जात पे खर्च करने की बात हो, घरेलू जरूरतों पे खर्च करने की बात हो, शरीयत का हुक्म है कि हाँ, तुम्हें मियाना रवि और इत्तेदाल अपनाना चाहिए। जितनी जरूरत है उतना खर्च करो, जरूरत से ज्यादा खर्च करोगे तो ये फजूल खर्ची हो जाएगी, ये इसराफ हो जाएगा। वला तुबद्दिर तब्दीरा इन्नल मुबद्दिरीना कानू इख्वाना शयातीन। मेरा माने पर मेरी जरूरत में मैं जरूरत की मिकदार ही में खर्च कर सकता हूँ, लेकिन वही दीन के लिए खर्च करने की बात आए, अल्लाह के बंदों पे खर्च करने की बात आए, जरूरतमंदों को देने की बात आए, यहाँ कोई हद नहीं है, यहाँ कोई हद नहीं है। आप अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के बंदों पर दीन के लिए अपना आखिरी पैसा भी खर्च कर दीजिए, अल्लाह के नजदीक आप उतने ही मुअज्जज और मोहतरम होंगे। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को आपने देखा, प्यारे नबी ने जब एक मरतबे सदका करने का हुक्म दिया, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु घर का आधा माल ला के प्यारे नबी की खिदमत में पेश करते हैं, और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु घर में जो कुछ था, जितना कुछ था, सब कुछ ला के प्यारे नबी के कदमों पे डाल देते हैं। पूछा अबू बकर, घर में बीवी बच्चों के लिए भी कुछ छोड़ा कि नहीं? कहा, अल्लाह के नबी, उनके लिए तो अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ आया हूं। दीन के लिए, अल्लाह के बंदों के लिए, गरीबों के लिए, यतीमों के लिए, मिस्कीनों के लिए, यहाँ आप जितना अपना दिल खोलेंगे, जितना अपना हाथ खोलेंगे, जितनी अपनी जेब खोलेंगे, शरीयत आखिरी हद तक आपको इजाजत देती है। यहाँ कोई रुकावट नहीं और यहाँ कोई पाबंदी नहीं है। अल्लाह ताला इस सिफत को बहुत पसंद करता है, और ये सिफत जिन बंदों के अंदर होती है वो बंदे भी अल्लाह के नजदीक बहुत महबूब होते हैं। इब्ने अबी शैबा की रिवायत है, तल्हा बिन उबैदिल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु रावी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह तआला जवाद युहिब्बुल जूद व युहिब्बु मआलिल अखलाक। अल्लाह ताला खुद बड़ा फयाज है, बड़ा सखी है, और सखावत की सिफत को अपने बंदों के अंदर भी बहुत पसंद करता है। व युहिब्बु मआलिल अखलाक, और अखलाक से ताल्लुक रखने वाली जितनी सिफतें हैं, ये सारी सिफतें अल्लाह को बहुत महबूब हैं, अल्लाह को बहुत प्यारी हैं। देखो, बखील इंसान वो कारून के खजाने समेत जमीन में दफन हो जाता है, लेकिन जो जवाद और फयाज इंसान होता है, सखी इंसान होता है, वो मरकर भी जमीन पे जिंदा रहता है, वो मरकर भी इस जमीन पे जिंदा रहता है, उसकी सखावत उसे जिंदा रखती है। जिंदा किस माने में? कि लोगों की जबानों पे उसके चर्चे होते हैं, उसकी तारीफ होती है, उसका तस्करा होता है। आप बताइए, हातिम ताई को दुनिया से गए हुए कितनी सदियां गुजर गई? हातिम ताई दुनिया से गुजरे हुए उसको 1500 साल का अरसा गुजर रहा है, 1400 साल से जायद का अरसा गुजर चुका, लेकिन 1400 साल से हिस्ट्री में हमेशा जब भी फयाजी और जूदो सखा की बात आती है, हातिम ताई की मिसालें दुनिया देती है। हमारे बच्चे मदरसों को जाते हैं, सिलेबस में फयाजी और सखावत की बात आती है, हातिम ताई के तस्करे पढ़ते हैं, हातिम ताई के चर्चे सुनते हैं, हातिम ताई के किस्से पढ़ते हैं। फयाजी और सखावत इंसान को उस वक्त जिंदा रखती है जब वो जमीन में मिलकर गल चुका होता है, सड़ चुका होता है, जमीन
में उसका वजूद तहलील हो चुका होता है, लेकिन जमीन पर इंसानों की जबान अल्लाह जबानी अल्लाह उसके चर्चे को जिंदा रखता है। क्योंकि बहुत बड़ी नेमत है जो खलीलुल्लाह ने अल्लाह से मांगी थी, वजअल्ली लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, परवरदिगारा आने वाली नस्लों में मेरा जिक्र खैर रख दे, आने वाली नस्लें मुझे अच्छे नाम से याद रखें। तो कितनी बड़ी सिफत है जो हमें अल्लाह के नज़दीक भी महबूब बनाए, लोगों के नज़दीक भी महबूब बनाए। इसीलिए देखिए एक हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि फरमाते हैं, अस्सखी करीबुम मिन अल्लाह, करीबुम मिन अल्जन्ना, करीबुम मिन अन्नास, बईदुम मिन अन्नार। कहा के लोगों सुनो, जो सखी और फयाज इंसान होता है वो अल्लाह से भी करीब होता है, जन्नत से भी करीब होता है, लोगों से भी करीब होता है। हाँ, दूर होता है तो जहन्नम से बहुत दूर होता है। वल बखील बईदुम मिन अल्लाह, बईदुम मिन अल जन्ना, बईदुम मिन अन्नास, करीबुम मिन अन्नार। और जो बखील इंसान होता है अल्लाह से भी दूर, अल्लाह की बनाई हुई जन्नत से भी दूर, लोगों से भी दूर। हाँ, करीब है तो किससे करीब, मिन अन्नार, जहन्नम से बहुत करीब है। ज़कात अदा नहीं कर रहा है, गरीबों को नहीं दे रहा है, भूखों को नहीं खिला रहा है, ये फराइज और वाजिबात में बखीली के सबब जो गफलत और कोताही वो कर रहा है, वो उसे नारे जहन्नम से करीब कर रही है। हजरात याद रखिए, कभी भी माल की मोहब्बत को दिल में जगह ना दीजिए। माल की मोहब्बत एक ऐसा फितना है जो फराइज और वाजिबात के रास्ते में रुकावट बनती है। बखील के लिए कल रोज हिसाब बहुत मुश्किल है, हिसाब व किताब, उसे पाई पाई का हिसाब देना होगा, जबकि फयाज और सखी इंसान के लिए हिसाब व किताब बहुत आसान। इसलिए कि अल्लाह कहता है जो मेरे बंदों पर खर्च करता है मैं ऐसे बंदों का हिसाब व किताब आसान, क्योंकि अल्लाह का कानून है जो मेरे बंदों के साथ जैसा सुलूक करता है मैं उसके साथ वैसा सुलूक करता हूँ, जो मेरे बंदों के लिए आसानियां फराहम करता है दुनिया में मैं आखिरत में उसके लिए आसानियां फराहम करता हूँ। सखी इंसान के लिए हिसाब व किताब आसान, और फयाज और सखी इंसान फरिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक, बखील इंसान फरिश्तों की बददुआ का मुस्तहिक। जब प्यारे नबी फरमाते हैं हर सुबह आसमान से दो फरिश्ते उतरते हैं, एक फरिश्ता खर्च करने वालों के हक में फयाज और सखी इंसानों के हक में दुआ देते हुए कहता है, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, ऐ अल्लाह तेरे रास्ते में जो बंदे खर्च करते हैं, तेरे बंदों पे जो लोग खर्च करते हैं उन्हें अच्छा जानशीन अता फरमा, ऐसी औलाद अता फरमा जो उसके माल को तरक्की के रास्ते पे ले जाए। दूसरा फरिश्ता कहता है, अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफा, ऐ अल्लाह जो बखीली करे खर्च ना करे उसके माल को बर्बाद कर दे, ऐसा जानशीन उसे दे जो उसके माल को बर्बाद करके रख दे। और फयाज और सखी इंसान से अल्लाह का वादा है, बखील इंसान अल्लाह के इस वादे से महरूम है। किस चीज का वादा है? अल्लाह का वादा है, ऐ मेरे बंदे मेरे बंदों पे तो खर्च कर मैं तुझ पे खर्च करूंगा। हदीस कुदसी में अल्लाह फरमाता है, इब्न आदम अनफिक उनफिक अलैक, ऐ इब्न आदम मेरे बंदों पे तो खर्च कर के मैं तुझ पे खर्च करूंगा। हजरात ये पैगंबरों की सिफत है, अंबिया व रसूल अलैहिस्सलाम की सिफत है, और जो शरीफ इंसान होते हैं उनकी सिफत है फयाजी। आप कुरानी मजीद पढ़िए, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, मलाइका हाजिर होते हैं, फरिश्ते घर पे हाजिरी देते हैं, लेकिन इंसानी शक्ल में आए हैं, इंसानी रूप में आए हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम समझे नहीं कि ये फरिश्ते हैं, वो समझे कि कोई मेहमान आए हैं, अजनबी मेहमान। जब घर फरिश्ते पहुंचे कहा कौम मुनकरून, कहा कि अजनबी लोग हैं, अनजाने लोग हैं, पता नहीं कौन लोग हैं, पर घर आने वाले मेहमान का इस्तकबाल जरूरी होता है। खुश दिली से खलीलुल्लाह ने इन मेहमानों का इस्तकबाल किया, और उसके बाद कुरान कहता है फराग इला अहलिही फजा बिअजलिन समीन, फौरन एक बछड़ा ज़बा किया, बछड़े को भून कर इन मेहमानों की मेहमान नवाजी के लिए उनके सामने लाके रख दिया। गौर कीजिए, एक तरफ कह रहे हैं अजनबी लोग हैं, मैंने जानता नहीं, मैंने पहचानता नहीं, अनजाने लोग हैं, नए लोग हैं, लेकिन नबी का दिल देखिए, इन नए लोगों के लिए बछड़े को ज़बह करके मुसल्लम बछड़े के जरिए से उनकी मेहमान नवाजी का सामान कर रहे हैं।
प्यारे नबी की हयात तय्यबा पढ़िए आप, प्यारे नबी की सीरत पढ़िए आप, प्यारे नबी की जिंदगी में जो सिफात एकदम नुमाया होके दिखती हैं, नुमाया होके नजर आती हैं, उसमें से आपकी सखावत, आपकी फैयाजी, आप बड़े दिल के सखी थे, बहुत सखी थे आप। आप नादार भी थे, गरीब भी थे, लेकिन जब भी माल गनीमत आता था आप इतने फैयाज हो जाते और इतने सखी हो जाते। सहाबा ने आपकी सखावत की मिसाल तेजो तुन आंधी से देते हुए कहा, अजवदु मिन रिहिल मुरसला। प्यारे नबी जब सखावत पे उतर आते थे आपकी फैयाजी और आपकी सखावत तेजो तुन आंधी से ज्यादा तेज हुआ करती थी। एक शख्स आया आपकी खिदमत में, सरदार किस्म का था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को इतना नवाजा, दो पहाड़ियों के दरमियान बकरियों का पूरा एक रेवड़ था, इस्लामी बैतुल माल की मिल्कियत, बकरियों का पूरा रेवड़, आपने उस एक शख्स को बकरियों का पूरा रेवड़ हिबा कर दिया, कहा ले जाओ ये मैं तुम्हें देता हूं। इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ, अपने कबीले में जाके कहने लगा, या कौम अस्लिमु फइन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युती अता मन ला यख्शल फक्र। कहा कि लोगों मुसलमान हो जाओ, मुसलमान हो जाओ, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना देते हैं आखिरी पाई भी खर्च कर देते हैं, आपको गुर्बत और फकर फाके से कोई डर नहीं है। क्या मतलब? पैसे दे के मजहब बदलना ये नहीं, अपने अखलाक दिखाना, अपना दिल दिखाना कि तुम अगर मजहब इस्लाम में आओगे किस दिल के साथ हम तुम्हारा इस्तकबाल करते हैं, फैयाजी के साथ, सखावत के साथ, खुश दिली के साथ, खुश मिजाजी के साथ। अपना दिल और अपने अखलाक दिखाने के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियों के पूरे रेवर से नवाज दिया। और हजरत जाबिर रजी अल्लाह एक हदीस में प्यारे नबी की पूरी जिंदगी का मामूल बताते हुए कहते हैं, पूरी जिंदगी में कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपने किसी साहिल के जवाब में लफ्ज ला फरमाया, ला मतलब नहीं, किसी ने कुछ पूछा हो, किसी ने कुछ मांगा हो और आपने कहा हो कि नहीं। हजरत जाबिर कहते हैं पूरी जिंदगी में कभी आपने नहीं नहीं फरमाया। महबूब से महबूब चीज, प्यारी से प्यारी चीज भी रही, किसी ने मांग लिया फौरन दे दिया। देखिए एक मर्तबा की बात है, एक सहाबिया अपने हाथ से चादर बनाती है, प्यारे नबी की खिदमत में लाकर हिबा करती है, हदिया करती है, फरमाती है अल्लाह के नबी इस चादर को मेरी जानिब से कबूल फरमाए, कबूल फरमाए कि मैंने आपके लिए बड़े एहतमाम से बनाया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो चादर कबूल फरमा ली और ज़ेब तन किए हुए आए, ओढ़ कर आए, बहुत प्यारी लग रही थी वो चादर, आपको बहुत जच रही थी और उस चादर में आप भी बड़े प्यारे लग रहे थे। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के दरमियान वो चादर ओढ़े हुए आप खड़े हैं, खुश, एकदम खुश हैं। इतने में मजमू आप में से एक सहाबी ने कहा, अल्लाह के नबी वो चादर मुझे दे दीजिए ना, मुझे दे दीजिए, ये कहना था। सीधे घर गए, वो चादर उतारी, दूसरा लिबास पहना, चादर ला के उस सहाबी को गिफ्ट कर दिया। जितने सहाबा वहां थे सबको बहुत बुरा लगा, उन्होंने उन सहाबी से कहा, तुमको तो मालूम है कि प्यारे नबी किसी साहिल को नहीं नहीं बोलते, एक ऐसी चादर जो आपको पसंद आ चुकी थी तुमने मांग कर उसका सवाल करके अच्छा नहीं किया। सहाबी ने कहा, लोगों सही बात है, मैंने अच्छा नहीं किया, लेकिन मेरे मकसद को तो देखो, मैंने ये चादर अल्लाह के नबी से इसलिए नहीं मांगी है मैं दुनिया में पहनूंगा, ये वो चादर है जो नबी को पसंद आ चुकी है, मैंने चाहा कि कल जब मेरा इंतकाल हो तो मुझे इस चादर में कफन दिया जाए, कि प्यारे नबी को पसंद आई हुई चादर है। सहाबा के जज्बात भी देखिए, सहाबा की सोच भी देखिए, पूरी जिंदगी आप प्यारे नबी की हयात तय्यबा पढ़िए, आप बड़े फैयाज थे, आप बड़े जवाब थे और आप बड़े सखी थे। असलाफ इकराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन जिन्होंने प्यारे नबी के इन अखलाक का दर्स हासिल किया था, असलाफ में भी बहुत सारी शख्सियतें हैं जो फैयाजी के हवाले से, जुद व सखा के हवाले से, बंदों को नवाजने के हवाले से, अल्लाह के बंदों को देने के हवाले से उन्होंने शोहरत पाई, जिनमें मशहूर ताबई कैस बिन साद बिन उबादा साहबी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, और उनके बेटे हैं कैस,
कैस बिन उबादा, कैस बिन साद बिन उबादा रजी अल्लाह, बड़े फयास थे, बड़े सखी थे। तारीख में इनकी सखावत के बहुत सारे वाकियात हैं। बीमार हो गए एक मरतबे, बीमार हो गए तो देखा कि इनकी इयादत के लिए बहुत सारे इनके करीबी दोस्त नहीं आए, बहुत सारे करीबी अहबाब नहीं आए। कैस बिन साद रजी अल्लाह ने लोगों से पूछा, क्या बात है? फला फला फला, ये जो मेरे खास लोग हैं मेरी इयादत के लिए नहीं आए। बाद में उन्हें पता चला कि ये लोग आना चाहते हैं पर शर्म की वजह से नहीं आ रहे, हया की वजह से नहीं आ रहे। कहा, किस बात की शर्म? कहा, इन सब लोगों को आपने कर्ज दे रखा है, इन सब लोगों ने आपसे कर्ज ले रखा है, वक्त गुजर चुका है, अदा नहीं किया है, अब आपको मुंह दिखाने से उन्हें शर्म आ रही है। कैस बिन साद ने कहा, लोगों बुरा हो उस माल का जो हमारे भाईचारे में रुकावट बने, बुरा हो उस माल का जो हमारे ताल्लुकात में रुकावट बने, बुरा हो उस माल का जो हमारी ईमानी उखुवत में रुकावट बने। जाओ कह दो कि कैस बिन साद से जिसने कर्ज लिया है, आज कैस सबका कर्ज माफ करता है, सबको कर्ज माफ कर दिया। और शाम होते होते उनके घर पे इयादत करने वालों का इज्तिहाम और इयादत करने वालों की भीड़ जमा हो गई। हजरात, ये बहुत अजीम सिफत है। हर दौर और हर जमाने में इस सिफत के हामिल बंदे रहे हैं। मौजूदा दौर में इस सिफत के हवाले से बहुत सारी शख्सियतों ने नाम कमाया, लेकिन तबके उलमा में अगर कोई शख्सियत के जिसके बराबर तबके उलमा में इस दौर में कोई शख्सियत नहीं थी, तो वो सऊदी अरब के साबिक मुफ्ती शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला बिन बास रहमतुल्लाह अलैह। ये वो शख्सियत है जिनकी फयाजी, जिनकी सखावत और के जूद और करम के इतने वाकियात हैं कि सिर्फ इनके जूद और करम और फयासी के वाकियात में जिक्र करता चलूं, मुसलसल कई खुतबे चलेंगे इसी एक मौजू पर। रब्बुल इज्जत ने इतना नवाजा था और जितना रब्बुल इज्जत ने इन्हें नवाजा, अल्लाह के बंदों को सिर्फ ममलके की सतह पर नहीं, सारे आलम इस्लाम में, दुनिया के मशरिक और मगरिब में इनका फैज पहुंचा, इनकी सखावत पहुंची। यह अलग मौजू है, आप में से जिसको भी मौका मिले इनकी लाइफ हिस्ट्री पढ़ना चाहिए। आखिरी दो बातें बता के मैं अपने गुफ्तगू को खत्म करता हूं। सवाल ये है कि सखावत मालदार ही कर सकता है? सखी बनने के लिए मालदार होना जरूरी है क्या? याद रखिए, सखावत दिल की सिफत है, सखावत दिल की सिफत है। आप जरूरी नहीं कि सखी बनने के लिए मालदार रहे, आप तब भी सखी हैं, सखी बन सकते हैं जब आप गरीब हैं। एक शख्स के पास 1,00,000 रुपए हैं, उसने 5,000 रुपए सदके में दिए, 1,00,000 है उसमें से 5,000 उसने सदके में दिए। आपके पास सिर्फ 100 रुपए हैं और आपने 50 रुपए दिए, आप उससे बड़े सखी हैं। उसने अपने माल का 5% हिस्सा खर्च किया, आपने अपने माल का 50% हिस्सा खर्च किया। ये दिल की सिफत है। सखी बनने के लिए माल की कसरत जरूरी नहीं। और यहां ये बात भी याद रखिए, सखी बनने के लिए माल होना भी जरूरी नहीं। सखावत सिर्फ माल की नहीं हुआ करती, सखावत सिर्फ माल की नहीं हुआ करती, अखलाक की भी सखावत हुआ करती है। आप इतने गरीब हैं कि अल्लाह ने माल नहीं दिया है, अपने अखलाक से सखावत कीजिए। और अखलाक की सखावत माल की सखावत से बढ़कर है। और अखलाक की सखावत का मतलब क्या है? लोगों की तकलीफों को बर्दाश्त करना, लोगों को दरगुजर करना, और सबसे बढ़कर हमारे हक में जो गलती करता है माफ करते हुए आगे बढ़ना, माफ करना गलती करने वाले को, यह सबसे बड़ी सखावत है। माल की सखावत बहुत आसान है, लेकिन गलती करने वालों के माफ करने की जो सखावत है, दिल की सखावत, यह बड़ी अजीमत का काम है, यह नफ्स के मुजाहदे का काम है। प्यारे नबी ने फरमाया, अल मुमिनु अल्लजी युखालितु अन्नास व यस्बिरु अला अज़ा खैरु मिन अल मुमिन अल्लजी ला युखालितु अन्नास व ला यस्बिरु अला अज़ा। वो मोमिन जो लोगों से ताल्लुकात रखता है, लोगों के साथ उठता बैठता है, लोगों से मिलता जुलता है और लोगों से मिलने वाली तकलीफों पे सब्र करता है, वो मोमिन बहुत बेहतर है उस मुसलमान से जो लोगों की तकलीफों को बर्दाश्त करने की सकत नहीं रखता, ना मिलता है, ना उनके साथ उठता बैठता है, ना उनके
के साथ ताल्लुकात रखता है तो पता चला दिल की फैयाजी और दिल की सखावत, अखलाक की सखावत, और ये सबसे बड़ी सखावत है। हम सबको इन दोनों मानों में सखी बनना चाहिए, माल के एतबार से भी सखी, अखलाक के एतबार से भी सखी बनना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को ये अजीम सिफात जो अखलाक नबूवत में से हैं अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह बखीली से और बखीली के शर से हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारक अल्लाह लना वलकुम फिल कुरान अलअजीम वनफअना वइयाकुम बिमा फीही मिनल आयात वज़्ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।